विंटर्स आए या ठंडी हवा, बॉडी को चाहिए कुछ एक्स्ट्रा केयर। कोल्ड हो, कफ हो या लो इम्यूनिटी का fear, this homeopathic combination keeps you safe all the year। मिकल्स ना ड्रामा, बस नेचर का जेंटल सा कर्मा, 10 ड्रॉप्स का मैजिक, प्रोटेक्शन हो जाता है ऑटोमेटिक। हेल्दी रहना है तो रूटीन में आना, इस कॉम्बिनेशन को रोजाना अपनाना। इम्यूनिटी स्ट्रांग हो तो विंटर्स भी प्यारे लगते हैं।